आप देख रहे हैं दी इंडियननेस। मैं हूं प्राची तिवारी। आज अपने इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी महिला के बारे में बताऊंगी जो चेन्नई की रहने वाली है और जो भूखे लोगों का पेट भरती है। इन महिला का नाम है ईशा फातिमा, जो कि एक ऑर्थो डेंटिस्ट है। जी हाँ, और आप और हम देखिए इतना बिजी होते हैं अपने शेड्यूल में कि हम अपने काम के अलावा किसी और चीज़ के लिए टाइम ही मुश्किल से निकाल पाते हैं। लेकिन ईशा फातिमा एक ऑर्थो डेंटिस्ट होने के बाद भी गरीब और भूखे लोगों का पेट भरती है, और पेट भरने का भी जो उनका तरीका है वो बड़ा ही अनोखा है। दरअसल ईशा फातिमा ने एक पब्लिक फ्रिज रखा हुआ है जिसमें लोग ज़रूरतमंद भूखे लोगों के लिए खाना उस फ्रिज में रख देते हैं। ईशा फातिमा खुद भी उस फ्रिज में खाना रखती हैं। इसके बाद जिसको भी लगता है कि उसे भूख लग रही है या जो भी गरीब भूखा होता है वो उस फ्रिज में से खाना निकाल कर खा लेता है, और वो भी बिल्कुल मुफ्त। तो इस तरह से ईशा फातिमा पब्लिक फ्रिज बनाकर भूखे और ज़रूरतमंद लोगों का पेट भर रही हैं। इस पब्लिक फ्रिज से ज़रूरतमंद कभी भी खाना निकाल सकते हैं, बस थोड़ा सा नियमों का ध्यान रखना होता है। मसलन लाइन ना तोड़ना, खाने की बर्बादी ना करना और लड़ना झगड़ना नहीं। इसके साथ ही इस पब्लिक फ्रिज के साथ में एक अलमारी भी है जिसमें कपड़े, मुफ्त में जूते वगैरह भी हैं। तो ज़रूरतमंद अपने हिसाब से जिसको जूतों की ज़रूरत है या जिसको कपड़े की ज़रूरत है वो भी वहाँ से ले सकता है। ईशा के इस आइडिया की अब जगह जगह चर्चा हो रही है, लोग उनकी काफ़ी तारीफ कर रहे हैं, और खुद ईशा भी ये चाहती हैं कि उनका ये आइडिया और लोगों तक पहुंचे ताकि वो भी ऐसे जरूरतमंद लोगों के लिए पब्लिक फ्रिज बनाएं। और साथ ही ईशा चाहती है कि कोई भी अपना खाना वेस्ट ना करे, वो पब्लिक फ्रिज में खाना रखे। इससे क्या होगा कि ना तो खाना वेस्ट होगा और जरूरतमंद लोगों को खाना भी मिल जाएगा। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि वो एक पंथ दो काज कर रही हैं, यानी कि वो ना तो फूड वेस्ट होने दे रही हैं और ना ही वो किसी जरूरतमंद गरीब इंसान को भूखा सोने दे रही हैं। आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपके पास भी कोई ऐसी ही इंटरेस्टिंग या सक्सेस स्टोरी है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि हम उस पर स्टोरी बना सकें। इसके अलावा आप दी इंडियननेस को लाइक करें वीडियोस को, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि नेक्स्ट टाइम से हम जो भी वीडियो बनाएं वो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए।